नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ 100% ओरिजिनल एसेसरीज। केबल, डॉग, ये देख सकते हो 100% ओरिजिनल है, बिल्कुल ओरिजिनल है। केबल है, ओरिजिनल है। आईफोन के ओरिजिनल डॉग है, सैमसंग की ओरिजिनल डॉग है। सारा कुछ मेरे पास 100% ओरिजिनल क्वालिटी वाला आपको माल चाहिए ओजी एसेसरी में, तो आप एक बार मेरे से शॉप पे आके विजिट करें और नया ऑर्डर हो तो आप ज़रूर बना के भेजें और आपको बढ़िया से बढ़िया क्वालिटी में 100% ओजी आपको माल मिलेगा। 1% का आपको फ्रॉड नहीं रहेगा। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नए वीडियो के साथ।